मैं दिन रात घूमता रहता हूँ, फिर भी शिकायत गर्मी से होती है। धूल जमा दो, तेल मत दो, फिर कहते हो आवाज क्यों आ रही है। मैं पानी पीकर ठंडी सांस देता हूँ, टैंक खाली छोड़ दो, फिर उम्मीद बर्फ जैसी हवा की रखते हो। मेहनत मेरी, राहत सबकी। मैं कमरे का मौसम बदल देता हूँ, पर दरवाजा खुला छोड़कर ठंडक मांगना अजीब है। समझदारी भी बिजली बचाती है। मैं बिना बिल के हवा लाता हूँ, बस मुझे खोलना याद रहना चाहिए।